Hello students, welcome to IAE. In this video, we are going to discuss about a numerical on how to find the natural response of a discrete time system. So let us see the numerical. In this numerical, you can see the find the natural response of a system given by this differential equation, and the initial conditions are given by y of minus 1 equals to 0 and y of minus 2 equals to half. So we need to find the natural response of this system. So if you want this type of numericals to be uploaded in the YouTube, then just subscribe the channel and press the bell icon so that whenever the new videos will be uploaded, then you will be get notified. So let us do the numerical first. So in the numerical, what is written? We have to find the natural response. So we are discussing about the natural response. Iska matlab kya hai ki aapka jo zero input response nikalna hoga. So if we want to find the zero input response, which is nothing but the natural response. So zero input response ke liye kya hota hai ki input ko abhi aapko zero dalne honge. So input ko mujhe agar zero dalna hoga, to ye jo difference equation hai, is difference equation mein mera xn wala part zero ho jayenge. So what will be the equation right now? So we can write that it will be y of n plus 2 into y of n minus 1, उसके साथ plus 2 y of n minus 2 is equals to 0. तो ये वाला equation आया after putting the input equals to 0. तो input को मैंने 0 क्यों डाला था? क्योंकि मुझे natural response ढूंढने बोला था, और natural response का मतलब होता है 0 input response. इसीलिए 0 input response के लिए मेरा input signal को 0 करना हुआ. तो input signal अगर 0 हो जाएंगे, तो यहाँ पे xn 0 मतलब ये वाला equation ऐसे आएंगे. So अब देखिए, ये फिर से मेरा homogeneous equation. So, ये अगर homogeneous equation है, तो मुझे इसको solution assume करना होगा. So, if we want to assume the solution, so what will be the solution? So, let us assume the solution of this equation. ये जो difference equation है, इस difference equation का solution मैं assume कर रहा हूँ कि lambda to the power n. So, this is the solution. So, if it is the solution, put this value in the equation. So, if I put these values in the equation, so it will be lambda to the power n plus, यहाँ पे आपका y of n minus 1 है. y of n minus 1 का मतलब क्या है कि lambda to the power n minus 1. फिर यहाँ पे है y of n minus 2, इसका मतलब है lambda to the power n minus 2. So this is the equation. So now if this is the equation, what do we need to take common? आपको ये वाला term common लेना है. So ये वाला term को अगर common ले लेंगे, तो मतलब we have to take common as lambda to the power n minus 2. So if lambda to the power n minus 2 is taken as common, then यहाँ पे पहला वाला term पे क्या आएगा? Lambda square आ जाएंगे. फिर 2 into lambda आ जाएगा, उसके साथ मेरा 2 आ जाएंगे. So ये वाला equation. So now if you look at this equation, इस equation में ये वाला part कभी भी zero नहीं हो सकता है, क्योंकि दोनों टर्म है. यहाँ पे एक टर्म, दोनों टर्म का प्रोडक्ट अगर जीरो होता है, तो इंडिविजुअल टर्म को मैं जीरो कर सकता हूं, बट ये वाला टर्म तो जीरो नहीं हो सकता है. ये वाला टर्म अगर जीरो नहीं हो सकता है, तो ये वाला टर्म जीरो होगा. अब क्वेश्चन आता है, सर ये वाला टर्म क्यों नहीं जीरो हो सकता है? ये वाला टर्म आपका जीरो क्यों नहीं होगा, इसको जानने के लिए आपको प्रीवियस वीडियोज में जाना पड़ेगा. सो प्रीवियस वीडियोस में मैंने डिटेल में डिस्कशन किया था क्यों यहाँ पे ये वाला टर्म जीरो नहीं हो सकता है इन अ होमोजीनियस इक्वेशन सॉल्यूशन. सो फॉर दैट यू हैव टू सब्सक्राइब द चैनल एंड यू हैव टू गेट प्रेस द बेल आइकन, एंड उसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना होगा वीडियोज का. उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएंगे, उस कॉन्टैक्ट नंबर पर आप कॉल कीजिए, और आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा. यू हैव टू डू द रजिस्ट्रेशन, देन ओनली यू कैन get those videos. So you call that number and get the registration, you get the videos and see why we cannot put zero of this value. ये वाले term को क्यों नहीं हम लोग zero कर सकते हैं. So अभी यहाँ पे मैं discussion नहीं करूँगा कि ये वाले term को क्यों नहीं zero किया जा सकता है. अब देखिए, यहाँ पे मेरा ये वाला term zero हो जाएगा. So that means lambda square equals to 2 into lambda plus 2 equals to 0.
तो ये मेरा एक सेकेंड ऑर्डर इक्वेशन है। सो इस सेकेंड ऑर्डर इक्वेशन को मुझे अगर फैक्टराइज करना है, इफ यू वांट टू डू द फैक्टराइजेशन ऑफ दिस सेकेंड ऑर्डर इक्वेशन, ये सेकेंड ऑर्डर इक्वेशन को अगर फैक्टराइज करना है, सो वील गेट टू वैल्यू ऑफ द रूट्स, दो रूट्स मिल जाएंगे, लैम्डा वन लैम्डा टू। क्यों दो वैल्यू मिल गया? बिकॉज सेकेंड ऑर्डर तो दो रूट, सो इसीलिए लैम्डा वन लैम्डा टू। व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ द रूट्स? द वैल्यू ऑफ द रूट्स इफ यू वॉन्ट टू फाइंड यूजिंग द श्रीधर आचार्य फार्मूला, देन इट विल बी माइनस वन प्लस जे, और यहाँ पे आएगा माइनस वन माइनस जे। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ द रूट्स राइट नाउ। सो मैं अगर पूछूंगा ये रूट्स का नेचर क्या है, आपका आप बोलेंगे सर ये तो रूट्स जो है, ये रूट्स मेरा कॉम्प्लेक्स तो है, उसके साथ कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट भी है। That means the roots are right now complex and complex conjugate. So complex or complex conjugate roots के लिए आपका response का एक equation था. So what was the equation? If you remember, if the roots are complex and complex conjugate, then the solution of the equation जो था, solution of the equation yn was r to the power n, r to the power n. उसके साथ क्या था? a1. उसके साथ था आपका cos एन थीटा प्लस ए टू था, उसके साथ था मेरा साइन, और यहां पे भी था मेरा एन थीटा। सो दिस वॉज द सॉल्यूशन इफ द रूट्स आर कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट। सो ये आर क्या था? आर का वैल्यू मतलब ये जो मेरा लैम्डा वन है, इफ आई एज्यूम दैट इट इज ए प्लस जे बी, इफ आई एज्यूम इट इज ए माइनस जे बी, देन ये जो r था, दिस r वॉज नथिंग बट रूट ओवर ऑफ दिस ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। एंड वॉट वॉज दिस थीटा? थीटा वैल्यू था आपके लिए tan inverse b by a, ये वाला b, ये वाला a। सो दिस वॉज द सॉल्यूशन। अब इस सॉल्यूशन इक्वेशन को हम लोग यूज करेंगे, वी विल यूज दिस सॉल्यूशन इक्वेशन। सो मेरा सॉल्यूशन अल्टीमेटली क्या आएगा? So we can write that yn will be equals to, अब देखो r का वैल्यू मुझे चाहिए, अब r का वैल्यू अगर मुझे चाहिए तो मैं यहाँ पे रूट ओवर ऑफ a वैल्यू क्या है माइनस वन, b वैल्यू क्या है, यहाँ पे b वैल्यू क्या है वन है, ये जो माइनस है ये तो b वैल्यू नहीं है, यहाँ पे देखिए b वैल्यू क्या है, a वैल्यू इज दिस वन a प्लस जे बी, तो b वैल्यू क्या हो रहा है वन हो रहा है, यहाँ पे a माइनस जे बी तो b वैल्यू वन, सो दैट मीन्स माइनस वन होल स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर, सो इट विल कम आउट टू बी रूट ओवर टू, रूट ओवर टू। सो नाउ यू कैन फाइंड दिस आर। अब मुझे अगर मालूम चलेगा कि ये थीटा वैल्यू भी चाहिए, सो पहले थीटा वैल्यू ना डाल देते हैं, थीटा वैल्यू क्या होगा? अब देखो थीटा जो वैल्यू है दैट इज टैन इनवर्स, थीटा का वैल्यू क्या है टैन इनवर्स, यहां पर देखिए टैन इनवर्स बी बाई ए। सो टैन इनवर्स बी बाई ए का मतलब क्या होगा? टैन इनवर्स बी बाई ए, सो यहाँ पे b का वैल्यू क्या है, b का वैल्यू यहाँ पे 1 है और a का वैल्यू है माइनस वन, सो इसको कभी 1 डिवाइडेड बाई माइनस वन बी बाई ए। अब इसको कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, इसको लिखते हैं tan इनवर्स माइनस वन, tan इनवर्स माइनस वन मत लिखिए, अगर tan इनवर्स माइनस वन लिखेंगे, इसको लिख सकते हैं आप माइनस वन, बट देन आपको एंगल जब निकालेंगे तो वहां पर गलती हो सकता है। टेन इनवर्स माइनस वन का मतलब क्या होता है, थीटा वैल्यू क्या होगा 45 डिग्री, बट गलत होगा क्योंकि यहाँ पे बी का जो वैल्यू है पॉजिटिव और आपका जो ए वैल्यू है वो आपका नेगेटिव, मतलब अलग सा कोऑर्डिनेट पे जाएंगे हम लोग, तो इसी का जो वैल्यू होगा थीटा, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ इसको प्लस बाई माइनस लिखिए तो आपको एंगल निकालने में आसानी होगा, तो आपका जो थीटा वैल्यू आ जाएंगे, दैट थीटा वैल्यू जो है वो थीटा वैल्यू यहां पे होंगे आपका 135 डिग्री, 135 डिग्री, और इस 135 डिग्री को मैं लिख सकता हूं यहां पे पाई के पाई में लिखेंगे तो इसको 135 डिग्री को इसको लिख सकते हैं 3 पाई बाई 4। अब देखिए जो स्टूडेंट्स थीटा को लिखेगा टेन इनवर्स माइनस वन लिख सकते हैं, तब क्या होगा यहाँ पे 45 डिग्री आ जाएंगे, सो 45 डिग्री होकर आपको पाई बाई फोर सिर्फ मिलेगा, तो आपका आंसर गलत हो जाएंगे क्योंकि यहाँ पे आपका प्लस बाई माइनस वन नीचे डिनोमिनेटर पे है, तो होपफुली रिमेंबर कि आपका कोऑर्डिनेट होता था ऐसा, यहाँ पे आपका प्लस प्लस, यहाँ पे क्या होता था माइनस प्लस, यहाँ पे क्या होता था
माइनस माइनस, यहां पे क्या होते थे प्लस माइनस प्लस माइनस। सो इस कोऑर्डिनेट पे हम लोग एंगल निकाल सकते हैं। सो इसीलिए मैंने यहां पे 1 बाई माइनस 1 लिखा जी, मुझे पता चले कौन से कोऑर्डिनेट पे है, कौन से वाले कोऑर्डिनेट पे होंगे, ये वाला पे होगा, ये वाला पे होंगे, ये वाला पे होगा, ये वाला पे होंगे। अगर आपको सिर्फ माइनस 1 लिखना है तो आपका आंसर गलत आ सकता है। सो नाउ आपका थीटा वैल्यू निकल गया, आपका आर वैल्यू निकल गया, इसीलिए आपका वाई एन भी निकल जाएंगे। सो लेट अस राइट द वैल्यू ऑफ वाई एन। वाई एन का वैल्यू क्या है, आर टू दी पावर एन, आर का वैल्यू है माइनस टू। सो माइनस टू माइनस रूट ओवर, सॉरी आर का वैल्यू है रूट ओवर टू, सॉरी सॉरी आर का वैल्यू है रूट ओवर टू। सो रूट ओवर टू टू दी पावर एन है आपके पास, और यहां पे है ए वन। सो यहां पे डाल दीजिए आपका ए वन वैल्यू, और यहां पे है कॉस, यहां पे क्या लिखा है एन थीटा, थीटा का वैल्यू क्या है थ्री पाई बाई फोर। सो मैं इसको लिख सकता हूं थ्री पाई बाई फोर, उसके साथ एन आ जाएगा और थ्री पाई एन बाई फोर, उसके साथ क्या होगा प्लस ए टू वैल्यू आ जाएंगे और यहाँ पे होगा साइन, फिर सिमिलरली एन थीटा आ जाएंगे, मतलब थ्री पाई एन डिवाइडेड बाई फोर। सो यू गॉट दिस वैल्यू। तो ये हुआ आपका सॉल्यूशन ऑफ दिस डिफरेंस इक्वेशन, ये वाला डिफरेंस इक्वेशन का जीरो इनपुट रिस्पॉन्स ये वाला आया। अब क्वेश्चन आता है सर ए वन ए टू का वैल्यू कहां से निकलेंगे, ए वन ए टू का वैल्यू तो मुझे चाहिए। सो व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ ए वन ए टू, दीज आर द आर्बिट्ररी कांस्टेंट, वी हैव टू फाइंड दैट वैल्यू, एंड विल यू यू कैन फाइंड दिस वैल्यू बाय यूजिंग दिस इनिशियल कंडीशंस। सो इस इनिशियल कंडीशंस को हम लोग यूज करेंगे। सो इनिशियल कंडीशंस क्या है, वाई ऑफ माइनस वन इक्वल्स टू जीरो एंड वाई ऑफ माइनस टू इक्वल्स टू हाफ। नाउ ये जो इक्वेशन है, ये जो इक्वेशन, इस इक्वेशन में मैं क्या करने वाला हूं, एन का वैल्यू जीरो पुट करूंगा। सो फॉर एन इक्वल्स टू जीरो व्हाट विल बी द इक्वेशन, वी कैन राइट इट एज वाई जीरो प्लस टू इंटू वाई ऑफ एन माइनस वन, एन वैल्यू इज जीरो सो माइनस वन, सो वाई ऑफ माइनस वन, उसके साथ मैं लिख सकता हूं टू वाई एन माइनस टू, सो जीरो माइनस टू सो माइनस टू इक्वल्स टू जीरो। अब y ऑफ माइनस वन का वैल्यू यहां पे गिवन है, ये वैल्यू जीरो है एंड ये वैल्यू क्या है हाफ है, सो दैट मीन्स वी कैन पुट द वैल्यू एज यहां पे आएंगे टू इंटू जीरो और यहां पे क्या आ जाएगा, यहां पे आपको आ जाएंगे हाफ, तो जीरो। अब देखिए यहां पे हाफ वैल्यू आया, यहां पे जीरो वैल्यू आए, तो ये वाला टर्म आपका जीरो हो जाएंगे, तो y ऑफ जीरो। सो y ऑफ जीरो क्या होगा, आपका ए टू टू कट आउट हो जाएंगे तो माइनस वन आ जाएंगे, टू टू कट आउट होंगे उस पर जाएगा तो माइनस वन, तो वी हैव गॉट द वैल्यू ऑफ वाई जीरो हियर। नाउ आप वाई वन पुट कीजिए, सो इफ आई पुट एन इक्वल्स टू वन इन दिस सेम इक्वेशन, सो क्या होगा वाई ऑफ वन प्लस टू इंटू वाई ऑफ वन माइनस वन, सो टू इंटू वाई ऑफ वन माइनस वन का मतलब होता है कि वाई ऑफ जीरो, उसके बाद टू इंटू वाई ऑफ टू इंटू वाई ऑफ एन माइनस टू और वन, एन मतलब वन, सो वन माइनस टू इज माइनस वन। अब देखिए वाई जीरो, वाई जीरो का वैल्यू क्या है माइनस वन, वाई वन का वैल्यू क्या है जीरो, सो दैट मीन्स इफ यू पुट द वैल्यू ऑफ दिस वाई जीरो एंड वाई वन, सो यहां पे आपका वाई वन आया, यहां पे वाई जीरो का वैल्यू माइनस वन, सो टू इंटू माइनस वन का वैल्यू, उसके साथ मेरा 2 इंटू वाई ऑफ माइनस वन, वाई ऑफ माइनस वन का वैल्यू जीरो है, सो दैट मीन्स यहां पे आपका जीरो वैल्यू आ जाएगा। सो व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ वाई ऑफ वन, सो वाई ऑफ वन का वैल्यू यहां पे क्या है, वाई ऑफ वैल्यू आपका है माइनस टू, इस पर जाके इसका वैल्यू होगा टू, सो वी हैव गॉट द वैल्यू ऑफ वाई वन ऑल्सो, वाई वन ऑल्सो। सो इन दिस वे वी हैव गॉट द वाई जीरो वैल्यू, वी हैव गॉट द वाई वन वैल्यू। नाउ आपका जो सॉल्यूशन निकला था कहां पे सॉल्यूशन था, ये आपका सॉल्यूशन था, ये आपका सॉल्यूशन इक्वेशन था, सो दिस वाज योर सॉल्यूशन इक्वेशन। अब इस सॉल्यूशन इक्वेशन को हम लोग यूज करने वाले हैं यहां पे, देखिए तो इस सॉल्यूशन इक्वेशन में मैं फिर से एन इक्वल्स टू जीरो पुट करूंगा, सो इफ आई पुट एन इक्वल्स टू जीरो देन व्हाट विल बी द सॉल्यूशन इक्वेशन, इट विल बी वाई ऑफ जीरो। अब यहां पे माइनस, यहाँ पे क्या है रूट ओवर ऑफ टू टू दी पावर एन और एन का वैल्यू जीरो, मतलब रूट ओवर टू टू दी पावर जीरो मतलब वन, तो यहाँ पे सिंपली आपका ए वन आ जाएगा और यहाँ पे कॉस
थ्री पाई बाई फोर, यहाँ पे जीरो मतलब कॉस जीरो आएंगे, कॉस जीरो यहाँ पे, और यहाँ पे ए टू साइन ऑफ जीरो, एन वैल्यू इज जीरो, सो साइन जीरो इज जीरो, सो ए टू अब भी जीरो हो जाएंगे, द मतलब यहाँ पे आपका साइन जीरो, कॉस जीरो, साइन जीरो, साइन जीरो। सो दैट मीन्स यहाँ पे आप देख सकते हैं सिर्फ आपका ये साइन जीरो तो आपका जीरो होंगे, कॉस जीरो रह जाएगा, तो मतलब ए वन इक्वल्स टू वाई जीरो। अब वाई जीरो का वैल्यू क्या है, माइनस वन, सो यू कैन से दैट ए वन इज इक्वल्स टू माइनस वन। सो वी हैव गॉट द वैल्यू ऑफ ए वन इन दिस वे, ए वन वैल्यू आपका मिल गया। अब मुझे चाहिए ए टू वैल्यू, उसके लिए क्या करना है, जो मेरा सॉल्यूशन इक्वेशन था, ये वाला सॉल्यूशन इक्वेशन, इस सॉल्यूशन इक्वेशन में फिर से मैं एन इक्वल्स टू वन पुट करूंगा। सो इफ आई पुट एन इक्वल्स टू वन इन दिस इक्वेशन, सो मैं लिख सकता हूं वाई ऑफ वन। सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ वाई ऑफ वन, सो माइनस यहां पे रूट ओवर टू है, रूट ओवर टू टू द पावर वन, सो सिर्फ रूट ओवर टू आ जाएगा। अब यहां पे क्या होंगे ए वन, और यहां पे क्या है कॉस थ्री पाई बाई फोर, मतलब यहां पे आ जाएंगे कॉस थ्री पाई बाई फोर, एन वैल्यू इज वन। सिमिलरली यहां पे क्या होगा ए टू साइन थ्री पाई बाई फोर, थ्री पाई बाई फोर। अब ए वाई वन का वैल्यू क्या है, वाई वन का वैल्यू टू है, यहां पे देखिए टू, यहां पे टू, सो इस वैल्यू को मैं यहां पे पुट कर दूंगा। सो इफ आई पुट दैट वैल्यू, सो यहां पे टू है, यहां पे रूट ओवर टू, अब देखिए कॉस थ्री पाई बाई फोर है, यहां पे थ्री पाई बाई फोर, यहाँ पे भी साइन थ्री बाई फोर। अब ए वन का वैल्यू क्या है, ए वन का वैल्यू जो है, ए वन का वैल्यू भी यहाँ पे पुट कर सकते हैं, दैट इज माइनस वन, सो दैट मीन्स यहाँ पे आपका माइनस वन आ जाएंगे, दैट मीन्स इट विल बी माइनस कॉस थ्री पाई बाई फोर प्लस ए टू साइन थ्री पाई बाई फोर, ये वाला वैल्यू आया। अब देखिए यहाँ पे अगर है तो इफ आई कॉस थ्री पाई बाई फोर वैल्यू मुझे चाहिए, साइन थ्री पाई बाई फोर का वैल्यू मुझे चाहिए, तो जस्ट पुट कर देंगे वैल्यू, तो यहाँ पे आपका जो इक्वेशन था दैट वॉज टू, यहाँ पे था रूट ओवर टू, यहाँ पे था माइनस माइनस, अब कॉस थ्री पाई बाई फोर का वैल्यू क्या होगा, कॉस थ्री पाई बाई फोर का जो वैल्यू होंगे यहाँ पे आपका जो वैल्यू होगा दैट इज माइनस, यहाँ पे वन बाई रूट टू, सिमिलरली यहाँ पे वन बाई रूट टू आएंगे, तो वन बाई रूट टू, और यहां पे आ जाएगा वन बाई रूट टू इन दिस वे। नाउ फ्रॉम दिस इक्वेशन, ये वाले इक्वेशन से मैं ए टू को तो निकाल सकता हूं, ए टू को निकाल सकता हूं, ए टू निकालिए, ए टू निकालने के लिए आपका यहां पे क्या था, टू था, यहां पे रूट टू था, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इससे मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना होगा, आप वन बाई रूट टू को कॉमन ले लीजिए, सो वन बाई रूट टू को अगर कॉमन ले लेंगे तो यहां पे टू है, वन बाई रूट टू सामने आ गया, सो यहां पे आ जाएंगे आपका माइनस वन प्लस ए टू। नाउ यहां पे माइनस टू कट आउट हो गया, तो यहां पे क्या होंगे आपका टू आया, और यहां पे आपका माइनस वन प्लस ए टू है। अब ए टू का वैल्यू क्या होगा, वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ ए टू, सो ये माइनस वन अगर इधर जाएगा तो ए टू का वैल्यू आपका हो जाएंगे माइनस वन, यहां पे जाके प्लस वन, सो टू प्लस वन इक्वल्स टू थ्री, सो ए टू वैल्यू इज थ्री राइट नाउ। सो ए वन का वैल्यू माइनस वन आया था, ए टू का वैल्यू थ्री आया है, सो जस्ट पुट द वैल्यूज इन दैट इक्वेशन। सो वाई एन का वैल्यू क्या है, ये वाले इक्वेशन पे पुट कीजिए, सो आपका वाई एन का जो वैल्यू अभी आया है, सो यहाँ पे है माइनस, यहाँ पे क्या है रूट ओवर ऑफ टू, उसके बाद रूट ओवर ऑफ टू है, तो उसके ऊपर आपका एन है मतलब पावर एन, उसके साथ ए वन वैल्यू है, ए वन वैल्यू का वैल्यू कितना है, ए वन का वैल्यू कितना है माइनस वन, सो सिर्फ माइनस, और कॉस कॉस यहाँ पे थ्री पाई एन बाई फोर, उसके साथ आपका ए टू वैल्यू है, ए टू इज नथिंग बट थ्री, सो इट इज नथिंग बट थ्री, और इट विल बी साइन साइन उसके साथ थ्री पाई एन बाई फोर। सो अभी ये इक्वेशन है, सो इस इक्वेशन को मैं थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकता हूँ, कैसे देखिए, यहाँ पे रूट ओवर ऑफ टू, रूट ओवर टू का मतलब क्या है टू टू दी पावर हाफ, सो टू टू दी पावर हाफ के ऊपर पावर है एन, तो इसको मैं लिख सकता हूं टू टू दी पावर एन बाई टू, और यहां पे होगा माइनस कॉस थ्री पाई बाई एन डिवाइडेड बाई फोर, यहां पे है थ्री साइन आपका थ्री पाई बाई एन डिवाइडेड बाई फोर। सो दिस इज द सॉल्यूशन
or the this is the natural response of the given system. You can see that. So this is the natural response of the given system. So in this way, we have to find the natural response of a given system whenever the roots are complex and complex conjugate. So complex conjugate ke liye aapko aise hi nikalne honge. So if you want this type of numericals to be done in these videos, then just subscribe this channel and press the bell icon. Then you will get notified whenever the new videos will be uploaded. And if you want the full length series of the signals and system, go to the description for semester examination. So agar maan lijiye ki aapko kya zarurat hai ki semester examination ke liye aapko agar signal and systems ka pura full lecture series chahiye, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाइए. उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे एक कॉन्टैक्ट नंबर होगा, उस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप कॉल कीजिए. कॉल करने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, तो आपको फुल लेंथ सीरीज मिल जाएंगे. इस टाइप का वीडियोस, इस टाइप का आपका न्यूमेरिकल, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स मिलेंगे. डिटेल एनालिसिस होगा सिग्नल्स एंड सिस्टम को, जो आपका सेमिस्टर के लिए बहुत ही काम आने वाला है. सो होपफुली यू हैव एंजॉयड द वीडियो एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो.